वहाँ पर भी अगर आपने गाड़ी लगानी हो तो आप लगा सकते हैं। रास्ता आपका यहाँ से नीचे से गाड़ी लगाकर आप यहाँ से आगे से नीचे भी ट्रैक कर सकते हैं। और एक रास्ता आपका यहाँ से है ट्रैकिंग करने के लिए, जिस रास्ते से हम जा रहे हैं। इस रास्ते से अगर आपको जाना है तो आपको इस रास्ते से निकलते हुए यहाँ से मंदिर आएगा, वहाँ से नीचे आप गाड़ी लगा सकते हैं। और नीचे वाला ट्रैक वहाँ से